जो आज की वीडियो ना बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। एक्चुअली ये जितनी भी टैक्सी गाड़ियां हैं उसमें जितनी भी हमारे पास आ रही हैं या ऑलमोस्ट और कहीं भी जा रहे हैं, ज़्यादातर मिसिंग को लेके या दबाव को लेके जब हमारे पास आते हैं चेक कराने के लिए, तो एक ही चीज़ सबसे ज़्यादा निकलती है उसके अंदर, कन्वर्टर निकलता अंदर से खाली। जैसे कि ये वाला हमने अभी खोला है। अब इसके अंदर अंदर की मिट्टी जो होती है वो सारी निकाल ली है। ये बिल्कुल खाली है। ये देखिए, ये ये अलग से आवाज भी आ रही होगी। अब ये हमने जो दूसरा मंगाया है इसको मैं दिखा रहा हूं बजा के। अभी जो साफ करके देखिए, ये एकदम ठोस है और ये अंदर से खोखला है। तो ये चद्दर ये एक मिनट, ये देखिए, ये भरा हुआ है, ये खाली है। तो एक्चुअली क्या होता है, आमतौर पे जब कस्टमर अपनी गाड़ी को लेके जाता है, मेरी गाड़ी में यार मिसिंग की प्रॉब्लम आ रही है या मेरी गाड़ी थोड़ी घुट रही है, वो प्रॉपर चीज पे ना जाके और सीधा सीधा क्या करते हैं, कन्वर्टर खोलते हैं और बोल देते हैं यहाँ से ना ये चोक हो गया है और इसकी मिट्टी निकाल देते हैं। ये बिकती भी है और अपने थोड़े से प्रॉफिट के लिए इसको खाली कर देते हैं, जो कि बहुत ही गलत है। ये इंजन के लिए बहुत बढ़िया चीज है, इसको तोड़ के निकाल देना, फिर उसके बाद गाड़ी में माइलेज वगैरह का इश्यू बना रहता है। तो अभी हमने इसको मंगा के चेंज किया है। तो ये हमने नोटिस किया है कि जितनी भी टैक्सी गाड़ियां आती हैं लगभग 70 से 80% गाड़ियों में कन्वर्टर खाली मिलता है। कि हम गए भाई वहां पे हमने चेक कराया तो उन्होंने तोड़ के हमारी ये निकाल दी, तोड़ के निकाल दी। ये बहुत ही गलत चीज है। इस चीज से आप लोग बिल्कुल किसी के कहने में बहकावे में बिल्कुल ना आए। ये पहली बात तो इतनी जल्दी चोक नहीं होता, सीएनजी गाड़ी और पेट्रोल गाड़ियों में नहीं होता इतनी जल्दी चोक, डीजल गाड़ी में भी नहीं होता। अगर 1% चोक हो भी जाए तो इसको साफ किया जा सकता है, कोई जरूरत नहीं है इसको तोड़ने के लिए। मैंने 5-5 लाख किलोमीटर चली हुई गाड़ियों का देखा, बिल्कुल अंदर से मैं कैसा बताऊं, इस टाइप का कलर निकलता है, बहुत गंदा नहीं निकलता। किसी गाड़ी में बहुत ज्यादा पोल्यूशन वगैरह कर रही है, बाई चांस निकल जाए तो निकल जाए, नहीं तो नहीं निकलता। तो इस चीज को बिल्कुल लेके सावधान रहें कि भाई मिट्टी नहीं निकालनी, ये निकालने से हमारी माइलेज पे इफेक्ट आता ही आता है। तो अभी हम ये वाला कन्वर्टर लगा रहे हैं, ये लगाएंगे और उसके बाद गाड़ी का साउंड एकदम से चेंज हो जाएगा। जो खुर खुर की आवाज थी वो एकदम अपने ओरिजिनल साउंड पे गाड़ी आ जाएगी। तो अभी हम इसको करेंगे फिट, और गब्बर सिंह अभी कन्वर्टर को फिट करेंगे। ये फिटिंग इसलिए करेंगे, थोड़े से स्लिम ट्रिम है ना, तो अंदर इसको घुसाना इजी है इनको। चल भाई चल, लगा दे। लिफ्ट पे गाड़ी नहीं लगा रखी थी, ये थोड़ा सा मस्ती वस्ती होनी चाहिए। तो कन्वर्टर हमने चेंज कर दिया है और अब इसका एक सीएनजी का जो फिल्टर है, सीएनजी का फिल्टर भी चेंज करेंगे क्योंकि गाड़ी 90,000 किलोमीटर चल चुकी है। और सीएनजी के फिल्टर को निकालेंगे, अभी देखेंगे पुराना कैसा निकलेगा। 90,000 किलोमीटर में पहली बार इसका सीएनजी का फिल्टर चेंज हो रहा है, तो उसकी कैसी कंडीशन निकलेगी वो और चेक करते हैं एक बार। बैटरी हमने खोल दी है और फिल्टर को निकाल रहे हैं। निकालने के बाद पोजीशन दिखाता हूं मैं एक बार। तो किट हमने गाड़ी से निकाल ली है और इसको अब एलंकी से जैसे अपना ऑयल फिल्टर खोलते हैं, जैसे खोल के अब देखते हैं कैसा निकलेगा। वैसे आमतौर पे थोड़ा सा साफ सा ही निकलता है क्योंकि सीएनजी पे चलती है। अरे नहीं नहीं भाई, ये तो ऑयल है। ये देखिए, ये इसके अंदर ये जो कालापन है ना, इससे माइलेज घट जाती है इसकी। और एक मिनट, ये ऑयल भी इसके अंदर आ रखा है, इसको भी साफ कर लेंगे। और मैं आपको अभी नया फिल्टर खोल के दिखा रहा हूं। ये है पुराना फिल्टर, यहाँ रख देते हैं इसको। अरे वो ले आइए बिलाल, कुछ हाँ फाड़ने हो गया काम। ये देखिए, ये बिल्कुल साफ है और पुराने वाले के अंदर आप देख सकते हो ये ऑयल जो आ रखा है, और अंदर से ये फिल्टर चोक हो जाता है जिससे हमारी माइलेज गाड़ी की कम हो जाती है। तो 90,000 गाड़ी चल चुकी थी इसलिए ये चेंज कर दिया है और ये भी नया डाल लेंगे। ये यूएफआई कंपनी का है। अब ये जो निकला है ये कौन सा है, इस पे तो कोई दे ही नहीं रखा, ओरिजिनल है ये लेकिन गाड़ी के साथ का है।
तो हमने अंदर से जो ऑयल आ रखा था, सिलेंडर भी साफ़ करा लिया था, टेस्टिंग की जो डेट आ रखी थी इसकी, और ये हमने ये भी अंदर से साफ़ कर दिया है। रिंग चेंज कर दिए हैं इसके, और ये इधर से भी हमने साफ़ कर दिया है। अब हम फिल्टर को इसमें कर देंगे फिटिंग। ये मूलचंद लगा दे, लगा दे, लगा दे। और ये हमने फिल्टर इसका कर दिया चेंज। इसके बाद किट को गाड़ी में वापसी फिटिंग कर देंगे। और अब माइलेज भी गाड़ी की कम आ रही थी, तो गाड़ी में हमारा कन्वर्टर और सीएनजी फिल्टर लग के गाड़ी ओके हो चुकी है। मैं आपको गाड़ी स्टार्ट कर दी है और एक बार गाड़ी का साउंड दिखा देता हूँ। पहले जैसे आवाज़ जो आ रही थी ना भारी भारी, एक बार एक्सीलेटर दियो। जो पहले गूंज की आवाज़ आ रही थी ना खाली खाली उसकी, अब देखिए बिल्कुल अपनी ओरिजिनल आवाज़ पे आ गया इंजन। जिसको भी वीडियो अच्छी लगे लाइक जरूर कर देना दोस्तों।